आज मैं बॉक्सर पपी देने आया, बहुत क्यूट बच्चा है। मैं दिखाना चाहूँगा आपको। ये देखिए, ये बच्चा है बॉक्सर का, वाइट एंड ब्राउन कलर का। देखिए इसका क्वालिटी देखिए। बच्चा फुल हैवी बोन है, 2 मंथ का। ये देखिए। अब मैं ये अपने क्लाइंट मिस्टर हिमांशु को देना चाहूँगा और पूछना चाहूँगा कि ये बच्चा उन्हें कैसा लगा बॉक्सर। आइए हिमांशु जी, आप बताइए आपको ये बच्चा कैसा लगा, रिव्यू जानना चाहिए। अच्छा है भैया, हैवी बोन है, सही है मेरे हिसाब से, मतलब बेस्ट है। एक्टिव भी है 2 महीने के हिसाब से। ओके रिपोर्ट है।